राधे राधे दोस्तों, इतना स्वादिष्ट ब्रेकफास्ट आपने आज तक नहीं किया होगा। जो लोग पोहा नहीं खाते ना, वो लोग भी खाने वाले हैं आज पोहा। सबसे पहले अपने प्याज टमाटर टमाटर सब कुछ काट देना है। जो आपको टॉर्च दिख रही है ना, ये है मतलब कि लाइट जा चुकी थी, तो सॉरी इसके लिए थोड़ा सा होता ना। बहुत अच्छे से वॉश करना है, ये मेन काम है। हरा धनिया जरूर से डालना है, कोई भी हरी सब्जी डालिए, आलू डालिए, पहले वो बॉईल कर देने, फिर इसमें डाल देने आपने आलू। बहुत टेस्टी वाला पोहा बनता है और इसमें बिल्कुल आपने नींबू आप निचोड़ कर डाल सकते हो, बहुत स्वादिष्ट। और जो लोग नहीं खाते ना, वो भी खाएंगे। अपने सारे मसाले सब तड़का जैसे लगता है सेम लगाना, बस हरी सब्जी आलू वगैरह टमाटर प्याज ये सब, हरा धनिया मेन चीज है। हरा धनिया लास्ट में डालना बिल्कुल मत भूलेगा, और नींबू। सब्सक्राइब टू मोर वीडियोस, बाय बाय।